बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा ब्लॉग है जारी मानसून की लहर। जारी मानसून की लहर से अचानक बादलों का और बारिश का ये सिलसिला शुरू हुआ। हम अभी अदालत से फ़ारिग हुए थे तो अपने घर में आ गए तो अचानक बारिश शुरू हो गई। तो फिर हमने बारिश से पहले मैंने अपने मेहंदी भी लगाई थी दाढ़ी पे। तो मेहंदी के बाद बारिश शुरू हो गई। जब मेहंदी पे थोड़ा सा रंग चढ़ा तो मैंने कहा चल बारिश में नहाते हैं। बारिश में जनाब नहाए और थोड़ी सी एक्सरसाइज भी, जैसे कहते नहीं भूतर गया बंदा, तो थोड़े से हम भूतर भी गए, अपनी उम्र का ख्याल नहीं किया। तो बारिश में हमने एक्सरसाइज करना शुरू कर दी। एक्सरसाइज का हमें ये नुकसान हुआ कि मेरे पट्टे खिंच गए या गर्म सर्द हो गए। तो एक और हमने गलती की कि जब बारिश ख़त्म हुई, मौसम निखर गया, तो हम गोलगप्पे खाने चले गए। और गोलगप्पे से और जिस्म ठंडा हो गया जो गर्म था, तो इससे और शदीद हुई। पहले तो मैं समझ रहा था गुर्दे का दर्द है, पेट का दर्द है, कुछ समझ ना आई। तो मैंने डॉक्टर से रजू किया, अल्ट्रासाउंड करवाया, तो पता चला कि ये मसल्स खींचे हुए हैं, बाकी हर चीज़ क्लियर है। तो आइए आप भी हमारे साथ हमारी शैतानियाँ देखें, हमारी हरकतें देखें और देखें कि हमने अपनी उम्र का लिहाज ना करते हुए कैसे ऊट पटांग हरकतें की, जिसकी वजह से मुझे बीमार भी होना पड़ा। मैं काफ़ी दिन इसी दर्द में मुब्तला रहा और बेदखल दवाई से मेरी खलासी हो गई, दर्द की खलासी हो गई। शुक्रिया। जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया कि हमने गोलगप्पे खाए, तो ये गोलगप्पे खाने का ये नुकसान हुआ कि तबीयत नासाज हो गई। तो हमें अच्छा खासा खमियाजा भुगतना पड़ा। ये हम खट्टे के शौकीन हैं, खट्टा पी रहे हैं। जब खट्टा पिया जाता है, खट्टा ठंडा भी होता है। तो ये देखें जी, हम गोलगप्पे किस बेसब्री से खा रहे हैं और मज़ेदार का भी इशारा कर रहे हैं कि काफ़ी मज़ेदार हैं। लेकिन बच्चों, बाद में पता चलेगा कि तुम्हारे साथ होता क्या है। ये मेरे साथी अभी शर्मा रहे हैं, खाएंगे तो ये भी हमने अभी गिन के बांटे नहीं हैं, लेकिन क्योंकि ये मेरे मतहत हैं इसलिए ये काम खाएंगे और मैं ज़्यादा खा लूँगा तो नाइंसाफ़ी तो करेंगे, ये शर्मो शर्मी करते रहेंगे तो हम बेशर्मी से खाते रहेंगे।